गुड मॉर्निंग तेणु शीत दिने जदि भल देखा चाहूँगी सूर्य किरण सकाळर सूर्य किरण देहपाई बहुत भल विटामिन डी मिल पार ता सहित नेचर सहित आम घर पाखरे चारि पाखरे थिबा नेचर सहित समय बितातु सूर्य किरण सहित समय बितातु जहाँफल कि स्किन को हेल्दी विटामिन डी मिलवा सहित आपण को नेचुरल ग्लो दबारे हेल्प करिवो किछि समय खुशी खुशी रहिबा बहुत भल कथा खुशी रहिले सेटा स्किन रे गोटे एक्सरसाइज हिसाब रे काम करे स्किन को हेल्दी करे तेणु ता सहित नेचर सहित समय भितर बहुत खुशी लगे किरण